हाय दोस्तों, वेलकम टू द यूनिक मोटिवेशन चैनल पे। और आज हम बात करने वाले भूकंप के बारे में। भूकंप क्यों आते हैं? हमारी पृथ्वी के अंदर 7 तरह की ऐसी प्लेट्स है जो लगातार घूम रही होती है। ऐसे में जब कभी ये प्लेट्स आपस में ज्यादा टकरा जाती है तो उसे जॉन फॉल्ट लाइन भी कहा जाता है। यही नहीं, ज्यादा दबाव बनने पर प्लेट्स टूटने भी लगती है और नीचे की एनर्जी बाहर आने का रास्ता खोजने लगती है। तो पृथ्वी के नीचे इस उथल पुथल का नतीजा ही भूकंप के रूप में नजर आता है। तो कैसी लगी आपको ये बात जानकर कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और इसी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में।